वेलकम फ्रेंड्स इन हेल्थ रेमो। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे सूखी खांसी के 13 घरेलू इलाज के बारे में। मतलब इस वीडियो में हम बात करेंगे हिंदी में होम रेमेडीज फॉर ड्राई कफ। यदि हम पहले ट्रीटमेंट की बात करें घरेलू इलाज की, तो सबसे पहले इसमें शामिल है मुनक्के और काली मिर्च। इसके लिए लगभग आप 20 मुनक्के और लगभग 30 काली मिर्च ले सकते हैं, जो आपको 3 टुकड़ों में डिवाइड कर लेना है और दिन में 3 बार इस्तेमाल करना है। आपको क्या करना है, मुनक्कों के बीज निकाल देने हैं और उसमें काली मिर्च टुकड़े करके, छोटे छोटे टुकड़े करके उसको कूट कर आपको उसमें भर देना है। आप चाहें तो इसको तवे वगैरह पे गर्म भी कर सकते हैं और आपको इनको 3 पार्ट में, जैसा मैंने बात करी, डिवाइड करके इनको दिन में 3 बार खाना है। मतलब 6 से 7 मुनक्के आप एक टाइम में खा सकते हैं और लगभग आपको दिन में ऐसा 3 बार करना है। दूसरे इलाज में आपको क्या करना है, एक पका हुआ केला लेना है तथा साथ में आप उसमें मिला सकते हैं 10 काली मिर्च और 1 छोटा चम्मच शहद। आपको इसका पेस्ट बना लेना है और उसको आपको दिन में लगभग 1 से 2 बार उसको खाना है। इससे भी आपको काफ़ी हद तक गले को आराम मिलेगा और खांसी में भी फायदा होगा। याद रहे कि आपके इसके लिए केला जो है पका हुआ होना चाहिए और आपको उसे अच्छी तरीके से कूट कर केले को और उसमें काली मिर्च और उसमें 1 चम्मच शहद मिलाना है, पेस्ट बनाकर आपको लेना है। तीसरा, मुलेठी। मुलेठी भी आप, इसकी जो लकड़ी होती है उसको आप चबा सकते हैं। दिन में 2-3 बार ऐसा करने से आपको काफ़ी हद तक गले में आराम महसूस होगा। मुलेठी काफ़ी समय से इस्तेमाल हो रही है और इसका वेल डॉक्यूमेंटेड प्रूफ्स है आयुर्वेद में। उसके अलावा आप चाहें तो पेस्ट या चटनी बना सकते हैं। उसके लिए आप अदरक 1 चम्मच आपको लेना है, मतलब थोड़ी सी अदरक लेनी है और उसको छोटे छोटे पार्ट में डिवाइड कर, मतलब पीस लेना है, कूट लेना है। उसके अलावा उसमें 2 चम्मच शहद मिलाना है, लौंग लगभग 2 से 3, काली मिर्च 6-7, तुलसी के पत्ते, और आपको इसको पेस्ट बना लेना है और आपको इसको लगभग दिन में 2 से 3 बार आपको इस्तेमाल करना है। उसके अलावा इसी चीज़ की आप चाय भी बना सकते हैं। उसके लिए आप 1 गिलास पानी लें, उसको अच्छी तरीके से गर्म करें तथा उसमें अदरक 1 चम्मच कुटी हुई, पिसी हुई, या साथ में शहद ले सकते हैं 2 चम्मच, और उसमें लगभग 2-3 आप लौंग मिलाइए, काली मिर्च 6-7 और तुलसी के पत्ते लगभग 2 से 3। आप इसकी चाय बना सकते हैं और दिन में 1 या 2 बार आप इसकी चाय वगैरह भी पी सकते हैं। इससे भी आपको गले में काफ़ी हद तक फायदा होगा। उसके अलावा यदि हम बात करें अदरक की, तो अदरक आप ऐसे भी ले सकते हैं, यदि आप चबा सकते हैं, क्योंकि अदरक का जो टेस्ट थोड़ा अजीब होता है, इसलिए आप उसको अगर चबाएं तो इससे भी आपको काफ़ी हद तक फायदा मिलेगा। उसके अलावा अदरक की चाय वगैरह भी आप दिन में 3-4 बार ले सकते हैं, या फिर अदरक या हल्दी की चाय भी आप दिन में लगभग 2 से 3 बार आप उसको ले सकते हैं। इसके लिए आपको 1 गिलास पानी में आपको थोड़ी अदरक कूट के मिलानी तथा थोड़ी सी हल्दी मिलानी है। इससे क्या होगा, आपके गले में सूजन वगैरह होगी या खराश वगैरह होगी, उससे भी काफ़ी हद तक फायदा मिलेगा। उसके अलावा आप यदि चाहें तो काली मिर्च वगैरह कूट कर आप उसको ऐसे भी उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ में यदि आप चाहें तो पुदीने की चाय दिन में 2 बार पी सकते हैं, या फिर मेथी की चाय, जिसका मैंने अन्य वीडियो में भी बताया है आपको, दिन में 2 बार ले सकते हैं। उसके अलावा आप स्टीम वगैरह लेने से आपको काफ़ी हद तक फायदा मिलेगा। स्टीम लेने के लिए आप नॉर्मल नेचुरल तरीके का इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर आप चाहें तो स्टीमर वगैरह का भी इसके लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ में आप नमक का पानी वगैरह पिएंगे दिन में 2-3 बार, या नमक के पानी के गलाले करेंगे, इससे भी आपके गले को काफ़ी हद तक फायदा होगा। यदि हम बात करें सूखी खांसी के कारण क्या होते हैं, तो सूखी खांसी के बहुत सारे कारण होते हैं। बहुत सारे लोगों को पता नहीं होता उनकी खांसी किस वजह से है, तो उसमें ज़्यादातर लोगों में हो सकता है उनमें किसी तरीके की एलर्जी हो, जैसे किसी तरीके की पोलन ग्रेन से, या फिर डस्ट से, किसी तरीके की चीज़ खाने से, पेंट से, या फिर किसी तरीके का कोल्ड वेदर या मोल्ड की वजह से भी ऐसा हो सकता है। उसके अलावा जो अन्य कारण होते हैं, जैसे कि वायरल इन्फेक्शन, या फिर ब्रोंकाइटिस की कंडीशन, या कुछ लोगों में टीबी वगैरह का वजह से भी ऐसा हो सकता है, या फिर अस्थमा या कैंसर भी इसके कारण होते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है, व्यक्ति को बहुत ज़्यादा खांसी आती है। उसके अलावा पोस्ट नेजल ड्रिप, जैसा मैंने पिछले वीडियो में बताया है, ये भी एक कारण होता है। इसकी वजह से क्या होता है, गले में बार बार बलगम आता है, और ऐसी प्रॉब्लम मुख्यतः क्या होती है, रात को सोते वक्त होती है।
उसके अलावा जो लोग बहुत ज़्यादा स्मोकिंग करते हैं तो उनमें भी ऐसी समस्या होती है। यदि हम बात करें सूखी खांसी की कैसे जांच करवाएं कि मतलब नॉर्मल खांसी है या कोई अन्य बड़ी बीमारी है, तो उसके लिए आप क्या करवा सकते हैं, कुछ खून की जांच करवा सकते हैं जैसे कि कंप्लीट ब्लड काउंट, ईएसआर और सीआरपी जो इन्फेक्शन के बारे में बताते हैं। हो सकता है ये इन्फेक्शन किसी अन्य कारण की वजह से हो जैसे कि एलर्जी के टेस्ट, टीबी की वजह से, या फिर टीबी के लिए स्पूटम कल्चर जो होता है, या फिर कोविड की वजह से भी ऐसा हो सकता है। तो इसके लिए आप टेस्ट करवा सकते हैं। एलर्जी में यदि आपको पर्टिकुलर पता है तो किसकी वजह से है तो उसका टेस्ट करवा सकते हैं, अन्यथा आप एलर्जी प्रोफाइल करवा सकते हैं। उसके अलावा टीबी की जांच के लिए हो सकता है आपके डॉक्टर आपको चेस्ट एक्सरे वगैरह की भी रिकमेंडेशन कर सकते हैं। यदि हम बात करें कि हम सूखी खांसी से बचाव कैसे कर सकते हैं जिन लोगों को बार बार होती है, तो उसके लिए आप अपनी डाइट में प्रोटीन का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें जैसे कि अंडा है, दालें हैं, या अन्य चीज़ें जैसे हमने यहाँ पे डिस्कस करी हैं, या फिर फाइबर डाइट के लिए आप मेरा वीडियो भी देख सकते हैं। उसके अलावा जो विटामिन सी इनरिच फ्रूट्स वगैरह होते हैं वो आप ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें। इससे क्या होगा, आपको बार बार जो खांसी होती है उससे आपको काफ़ी हद तक फ़ायदा मिलेगा। आपको याद रखना है आपको कुछ चीज़ें नहीं खानी है। यदि आपको खांसी आ रही है जैसे कि तले हुए खाद्य पदार्थ, ठंडा पानी, कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह, डेयरी प्रोडक्ट, या फिर बहुत ज़्यादा नमक का आपको इस्तेमाल नहीं करना है। सो इससे रिलेटेड अगर आपकी कोई क्वेरी है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें, और यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर करना ना भूलें। विद दिस, थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग हेल्थ एंड